दोस्तों, यह कहानी एक ऐसे भाई बहन की है। जब उनके मम्मी पापा घर पर नहीं होते थे तो ये लोग कुछ ऐसा करते थे जिसे सुनकर आपकी रूह कांप जाएगी। उस समय दीपक 28 साल का था। एक दिन दीपक की मम्मी पापा ड्यूटी पर चले गए थे और दीपक घर पर अकेला था और उसकी बहन पूजा कॉलेज गई थी। उस दिन दीपक अपने कमरे में बैठकर लैपटॉप चला रहा था। उसी समय दीपक ने बाहर देखा तो उसे काले घने आसमान में बादल नजर आए। उसने पूजा को फोन किया तो वह बोली, भैया मैं कुछ ही देर में घर पहुंच जाऊंगी। फिर दीपक ने देखा कि अचानक ही जोर से बारिश होने लगी और दीपक को बारिश के पानी में नहाना अच्छा लगता था, इसलिए वह तुरंत हाफ पैंट पहनकर छत पर चला गया और बारिश का मजा लेने लगा। थोड़ी ही देर में दरवाजे की घंटी बजी तो वो भीगते हुए नीचे दरवाजा खोलने आ गया तो देखा पूजा थी। वह भी पूरी तरह से भीग गई थी। जब दीपक ने दरवाजा खोला तो वह अपना दुपट्टा निचोड़ कर पानी निकाल रही थी। इससे दीपक को अपनी बहन का सीना दिख रहा था और बारिश में भीग जाने की वजह से उसके बदन में कपड़े चिपक गए थे, जिससे पूजा का बदन साफ साफ दिख रहा था, जिसे देखकर दीपक को मधुसी छाने लगी और उसका बदन ढीला पड़ने लगा। तभी पूजा अंदर आई तो दीपक उसके पिछवाड़े को देखकर उसके तन बदन में आग लग गई थी। वह उस दिन भूल गया था कि वह उसकी बहन है। फिर दीपक ने पूजा से कहा कि पानी में भीगने की क्या जरूरत थी, कहीं छुप जाती। तो पूजा ने कहा घर के पास ही आ गई थी और वैसे भी मुझे बारिश में नहाना बहुत पसंद है। दीपक ने कहा ठीक है, मैं छत पर जा रहा हूँ। यह कहकर ऊपर चला गया और नहाते हुए पूजा के बारे में सोचने लगा। फिर वह नीचे आया तो उसने देखा कि पूजा बिना कमरे का दरवाजा बंद किए कपड़े बदल रही थी। दीपक भी उसी कमरे में अनजान बनते हुए घुस गया। पूजा अपने भाई को कमरे में देखकर शर्मा गई और पास में पड़ी टॉवल से अपना बदन को ढक लिया और भाई से पूछा, आप कमरे में क्या करने आए हो? तो दीपक ने कहा, मुझे टॉवल नहीं मिल रही थी इसलिए मैं यहाँ आ गया। पूजा ने टॉवल को दीपक की तरफ बढ़ाते हुए कहा, ये लो टॉवल और अपना बदन पोंछ लो। टॉवल खोलते ही पूजा दीपक के सामने नग्न हो गई। दीपक ने टॉवल ली और पूजा के बदन को ढक दिया और कहा, मुझसे ज्यादा टॉवल को तुम्हें जरूरत है। इतना कहकर दीपक कमरे से चला गया। मेरे प्यारे दोस्तों, और भी ऐसे इंटरेस्टिंग स्टोरी सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।